हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू इंडियन एडवांस स्टडीज़। इस वीडियो में आज बताऊंगा यहाँ पर आपको कर्नाटका एमएससी नर्सिंग में कैसे सारी चीज़ें प्रोसेस कंप्लीट करनी होती है। हाउ कैन यू कंप्लीट द प्रोसेस ऑफ द एप्लीकेशन फॉर्म प्रोसेस। ओके, सो इजी। सो व्हाट यू कैन डू, सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल सब्सक्राइब माई चैनल फॉर दी सिमिलर वीडियोज़ इन दिस चैनल्स। ओके, सो स्टार्ट दिस। सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र में सर्च करनी होगी टाइप करके। How can you type? Okay, first of all, you have to open any browser. Okay, and type google.com. Okay, then last type Karnataka MSc Nursing 2021 IAS paper. Easy. So IAS paper is an exclusive website, is an official authentic website. Okay, so search it. Okay. So you can see here isaper.net. okay, so you can click here. Whenever you click here, so you can see isaper official website. This is page. Okay, so this application form released already. Okay, now has been released. So you can check this date, 28 January 2022. Okay, so please leave your information for the get suggest colleges and free counseling. Okay, so type your full name, email ID, contact number, state, cities, interested course, highest qualifications, and get free counseling. Okay, so this process, this easy. Okay, so scroll down this for this application form process. Apply here. Please click here for the application for details, and you can see details. Okay, all in this page, full details of application form related. Okay. So Karnataka MSc Nursing 2021 application form has been released on 28 February. Okay, so आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। You have to click there. Okay. Login. For the login, user ID need here and password. Enter the text shown where this LFM5 exactly. Same, so you can see what I'm typing this. Okay, so you can see. Okay, अब आपके पास ID है ही नहीं, ना यूजर ID ना पासवर्ड है, सो कैसे करेंगे? Now you haven't user ID and password, so how can you enter this password and log in user ID password? So first of all, click in this box, you new user. Okay, now new users for the creatings. Okay, name of the candidates. Okay, first of all, type your name and type your the father name, mother name. Okay, type your gender, male, female, date of birth. What is your date of birth? This format's only. My date of birth is okay, wait for this. Okay, easy. Address, now you can type your address, what your address and where you living. Okay, so contact number, candidates, your contact number, email ID, your email ID, and do you want user ID? Yes, I want to user ID my email ID. Okay, so my email ID, user ID same. Okay, ID to be same as email ID. Okay, user ID minimum 6 characters. If you know, I'm yes. Okay, you don't need to type here. Okay. And create the password. Create a new password. Okay, आपको यहाँ पर create करनी पड़ेगी new password and retype your password. Okay. And the secret questions होती हैं यहाँ पर, जो what's your pet name. Okay, so secret code आपको यहाँ पर select करनी पड़ेगी. Okay, what is your for example, what is your pet name, what is your favorite color, what is your if my favorite color white, orange, black. I'm typing. Okay, so this is my answer. So enter the text and shown below. So NV4ID. okay, next submit, click on this button, submit. Okay. ओके, सक्सेसफुली सेव हो चुका है एंड लॉग इन योर यूज़र आईडी एंड पासवर्ड. ओके,
सो लॉग इन, तो व्हाट इज माय यूजर आईडी एंड पासवर्ड, ओके एंड देन टाइप हियर कैप्चा एंड लॉग इन। सो आप यहां पर देख सकते हैं हो चुका है अभी स्टूडेंट इन्फॉर्म रिजर्व स्टडीज डिक्लेरेशंस। तो अब यहाँ पर जब हो जाता है तो आपको एप्लीकेशन नंबर भी मिल जाता है, उसके बाद यहाँ पर पीजी कोर्सेज अप्लाई फॉर दी एमएससी नर्सिंग का यहाँ पर जो भी है जिसके लिए अप्लाई कर रहे हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट करनी होगी। फिर उसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट्स आपका नाम बताएं, फादर नेम मदर नेम स्पाउस नेम भी बता सकते हैं मैरिड है तो ओके। नेक्स्ट आप अपना एड्रेस देंगे, सब कुछ फिल करेंगे, यहाँ पर स्टेट कौन से स्टेट से हैं आप सेलेक्ट करना पड़ेगा, विच डिस्ट्रिक्ट ओके डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, फ़ोन नंबर एंड अदर्स ओके। नेशनलिटी बताएं प्लीज़, नेशनलिटी इंडियन एंड डाटा सक्सेसफुली सेव। रिजर्वेशन डिटेल्स ओके, वेदर यू हैव ऑलरेडी कम्प्लीट द अंडरगोइंग पीजी डिग्रीज कोर्सेस, यस या नो में आंसर देना होता है ओके। डू यू क्लेम रिजर्वेशन अंडर पीएच, नो नो ओके। नेक्स्ट वन इज नेक्स्ट, यहाँ पर आप देख सकते हैं कास्ट है, ठीक है कास्ट यहाँ पर सेलेक्ट करनी होती है, हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियंस वगैरह मैनी मोर टाइप्स ऑफ कास्ट ओके। आर यू क्लेमिंग रिजर्वेशन अंडर द कर्नाटका इन सर्विस क्वाटास, नो एंड सेव ओके। सेलेक्ट विच और सेलेक्ट द कैटेगरी, अच्छा कैटेगरीज कैटेगरीज ओके कैटेगरीज एस सी एस टी विच वन इज, प्लीज एंटर योर कास्ट, कास्ट एंटर योर ओके, डाटा सक्सेसफुली, स्टडी डिटेल्स, क्वालिफिकेशन एग्जामिनेशन डिटेल्स, क्वालिफिकेशन एग्जाम्स सेलेक्ट एंड कॉलेज नेम, व्हाट इज योर कॉलेज नेम ओके। रजिस्ट्रेशन नंबर इन द यूजी एग्जामिनेशंस टाइप हियर, डोमिसाइल सर्टिफिकेट्स वेयर कर्नाटका, आई हैव कर्नाटका, इफ़ यू नॉन कर्नाटका सो यू कैन टिक ओके। तो आपको यहाँ पर टिक करनी पड़ेगी एंड नेम ऑफ द यूनिवर्सिटी का नाम बतानी होगी आपको, यूनिवर्सिटी का नेम, इंटर्नशिप फॉर्म ओके, इंटर टू इंटर्नशिप फॉर्म टू और फॉर्म ओके। कोर्स ड्यूरेशंस बतानी होती है, हाउ मच ईयर यू कोर्स टेक इट ओके। सो यहाँ परसेंटेज बतानी होगी ठीक है, परसेंटेज के बाद आप खुद ही देख सकते हैं, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करनी होगी ओके। सो आप देख सकते हैं मार्क्स सेव मेरा सक्सेसफुली हो चुका है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म अपलोड इमेजेस ओके। सो फाइल सेलेक्ट करनी पड़ेगी, नीड टू सेलेक्ट माय फाइल, चूज माय फाइल फॉर दी चूज फोटोग्राफ्स ओके। चूज फोटोग्राफ्स के लिए यहाँ पर मुझे करना होगा चूज फाइल एंड अपलोड एंड यू कैन सी फाइनल रिजल्ट ओके। फिर लास्ट सेकेंड वन इज चूज़ योर सिग्नेचर्स इन योर डिवाइस ओके, फिर अपलोड ओके, अपलोड पे क्लिक करना होगा और अपना जो है सिग्नेचर देख सकते हैं यहाँ पे फाइनल रिजल्ट आएगा ठीक है। फर्स्ट सेकेंड थर्ड कंप्लीटेड, सो लास्ट चूज़ योर थंब लेफ्ट साइड लेफ्ट हैंड थम्स एंड अपलोड योर थंब प्रिंट ओके थम्स और पेरेंट्स गार्जियंस कैंडिडेट सिग्नेचर्स थम्स लेफ्ट साइड अपलोड ईयर ओके। लास्ट वन सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा आपको, यू हैव टू क्लिक ऑन सेव एंड नेक्स्ट ओके ओके। सो यू कैन सी हियर ओके माय फोटोज सिग्नेचर्स एंड थंबप्रिंट एंड लास्ट इज लेफ्ट, चूज सिग्नेचर थंबप्रिंट एंड अपलोड एंड देन फाइनल रिजल्ट ओके। सो नेक्स्ट, सो नेक्स्ट आप देख सकते हैं डिक्लेरेशंस ओके, डिक्लेरेशंस वी डिक्लेयर्ड दैट द इंफॉर्मेशन इज ओके फर्निश थ्रू ऑनलाइन द इज ट्रू कनेक्टेड ओके। सो वी आर एग्री ओके, हम एग्री हैं, फुल सिग्नेचर पेरेंट्स इम्प्रेशंस ऑफ कैंडिडेट्स एंड फुल सिग्नेचर्स ऑफ कैंडिडेट्स ओके, कैंडिडेट्स कैंडिडेट्स एंड पेरेंट्स ओके। नेक्स्ट नेक्स्ट इज चलान बिल डेक्स ऑनलाइन पेमेंट, यू हैव टू पे ओके। सो बिफोर पेमेंट प्लीज डिक्लेरेशंस योर एप्लीकेशंस ओके। सो डिक्लेरेशंस हो चुका है, ओके पे क्लिक करेंगे एंड देन एप्लीकेशन फॉर्म ओके चलान ओके ओके सबमिट, यू आर
submitted successfully. Okay, successfully submitted when you are done. Okay, so next पे क्लिक करना पड़ेगा आपको. जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, विल्डेक्स ऑनलाइन पेमेंट पे क्लिक करना होगा और फिर आप पेमेंट पे आ जाएंगे. ओके, फिर से करना पड़ेगा. आप जब यहाँ पर आते हैं तो ऑनलाइन पेमेंट यहाँ पर देख सकते हैं आपका. पे नाउ पे क्लिक करना होगा. 800 रुपीज़ चार्जेस लगेंगे सिर्फ. डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग के थ्रू ही होगा. इजीली पेमेंट कर सकते हैं. यही प्रोसेस आपके यहाँ पर कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट, होल कार्ड नंबर वगैरह सब डाल करके मेक पेमेंट पे क्लिक कर देंगे. 800 रुपीज़ आपके यहाँ पर कट जाएंगे. ओके, आप समझ गया. तो आपके यही सारे प्रोसेस हैं. आपको अगर डाउट है डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं. डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेज का लिंक दिया मैंने, क्लिक करके इस पेज पर आएँ और अपना कंप्लीट करें एप्लीकेशन प्रोसेस एंड एप्लीकेशन फॉर्म लास्ट पेमेंट. ओके, सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो. डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया, क्लिक करके इस पेज पर आएँ एंड अपना पेमेंट स्टेटस है उसे भी देख सकते हैं. बैंक चलांस वगैरह, पेमेंट अमाउंट कितना, एप्लीकेशन फॉर्म फीस, पे डेट वगैरह सब देख सकते हैं यहाँ पर. वेन यू आर डन बिल्डेक्स ऑनलाइन पेमेंट. ओके, सो अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो. थैंक यू.